भट्टी टैपिंग में अत्यधिक गर्मी और पिघली हुई धातु शामिल होती है, इसीलिए यह खतरनाक है। टैपिंग से पहले सभी कर्मियों को उचित पीपीई पहनना चाहिए। उचित पीपीई के बिना टैपिंग क्षेत्र में प्रवेश न करें। टैप होल खोलने से पहले क्षेत्र का निरीक्षण करें। सुनिश्चित करें कि उपकरण पूरी तरह से सूखे हैं। टैपिंग फ्लोर साफ और बाधाओं से मुक्त होना चाहिए। टैपिंग क्षेत्र को स्पष्ट रूप से बैरिकेड करें। सुरक्षित दूरी बनाए रखें और केवल प्रशिक्षित कर्मियों को ही प्रवेश करने दें। आपातकालीन निकास हमेशा स्पष्ट और सुलभ होने चाहिए।